तो दोस्तों हमारी गाड़ी बन चुकी है, देख सकते हो मेरा दोस्त चला रहा है बाइक। टेस्ट करने आते हम लोग सही बना है कि नहीं, और ऑलमोस्ट अभी तो सही चल रहा है। हाईवे पर जाकर देख लेंगे बाद में सही चल रहा है जो भी जैसा है। देख सकते हैं हैंडल इसका पूरा टेढ़ा हो गया था, और देखते हैं कितना खर्चा वर्चा आया वो सब। और इसका मेरे को ब्रेक भी लगवाना है तो वो भी लगवा ले रहे हैं। अच्छी लगी है, बताओ हीरो होंडा वाले सब गर्लफ्रेंड लेके घूमते हैं, हमको जब केटीएम वाले हमारे पास कोई नहीं है यार। तुम पल्सर वाले हो कि कोई नहीं है तुम्हारी, हमको जब केटीएम वाले हो कि कोई नहीं। क्या करेंगे ऐसी ज़िंदगी का? तो पहले गाड़ी को भी तो गर्लफ्रेंड आ जाएगी। अब यहाँ सारा खर्चे पे खर्चा होते जाता है गाड़ी खरीदने के। गाड़ी आ गया तो गर्लफ्रेंड गाड़ी का खर्चा पूरा हो सकता है गर्लफ्रेंड खर्चा पे जाएंगे। हम लोग जहाँ पे गिरे हैं ना, गिरे कैसे देखो। हम लोग जहाँ मतलब ना ऐसे चौराहा टाइप का, तो वहाँ पे ऐसे आ रहे थे जहाँ पे गिरे हैं ना ऊपर चढ़ा है, वहाँ पे चौराहा रहा, वहाँ से कितने दूर हम लोग आए। इधर टाइप में रोड पे कुछ काम हो रहा था, इधर मसाला वसाला बना रहे, वही जो मतलब लेबर था ना वो उधर छोड़ने कुछ गया, वापिस आके बीच यहाँ पे बीच रोड में खड़ा था यार। वो उधर से स्कॉर्पियो आना, वैसे हम लोग आने वाले थे। अब वो आगे बीच रोड में खड़ा है तो खड़ा ही रहेगा, कहीं आगे आ गए। वहाँ से यहाँ तक देख रहे हैं खड़ा ही है, जैसे पास पहुँचने वाले थे लोग और उधर आगे बात इधर ब्रेक मारी तो भाई जब तक खड़े हैं तब खड़े रहना। दोनों हॉर्न मारते आ रहे हैं तो खड़ा ही है पहले तो, पता नहीं उसको काम मन किया सारा अंदर आ गए। हुआ क्या पता, हम लोग गए ना कोबा पहले इधर हाई से जाते तब ये दिखता साइड से जाते और वापिस आ रहे थे कटघोरा साइड से, कटघोरे के गिरे हैं। दोस्तों ये ब्रेक मेरे को पड़ा 680 रुपये का, मतलब इस सिर्फ ब्रेक का प्राइस है, लेकिन हम लोग से फिटिंग का पैसा नहीं लिए भैया, क्योंकि और भी काम करवाए थे इसलिए।